तो ये देखो फ्रेंड्स, स्कूटी चलाते समय उसमें से कुछ अनवांटेड नॉइज़ आए, तो ये शॉर्ट वीडियो एंड तक ज़रूर देखना। सबसे पहले अभी आपको मैं इसका नॉइज़ दिखाता हूँ। ये देखो गाड़ी आइडल पे स्टार्ट है, अभी कोई नॉइज़ नहीं है। जैसे मैं एक्सीलेट करूँगा वो तो नॉइज़ आएगा, ये वो नॉइज़ है। ये नॉइज़ तो स्टार्टिंग है, काफ़ी सारी गाड़ियों में तो इससे भी बड़ा बड़ा नॉइज़ होता है। तो इसके लिए सबसे पहले ये किक के साइड का पूरा असेंबली को ओपन करना है। ये असेंबली ओपन होने के बाद ये क्लच की पुली को ओपन कर रहा है। ये क्लच की पुली ओपन हो चुकी है। अभी इसके अंदर की दोनों बेरिंग्स ख़राब हो गई है, उनको चेंज करना है। तो ये पूरा किट में लेके आ चुका हूँ, साथ साथ में ये मेरा अपना ग्रीस लेके आया हूँ। ये दोनों बेरिंग्स को गैरेज पे लगाना नहीं है, गैरेज वाले जो है ठोक के लगाते हैं। इसके लिए मैं वो लेग शॉप के पास, ये लोग प्रॉपर प्रेसिंग से ये दोनों बेरिंग को लगाएंगे। ठोकने से बेरिंग 2-3 महीने में ख़राब हो जाती है। ये दोनों बेरिंग को मैंने 7-8 महीने पहले ही चेंज किया था, अभी फटक से ख़राब हो गई। स्कूटी में पुल्ली की बेरिंग के अलावा और भी बेरिंग्स होती है, जैसे गियरबॉक्स के अंदर 4 से 5 बेरिंग होती है, फिर व्हील के अंदर एक बेरिंग होती है। उसमें से एक भी बेरिंग ख़राब हो गई, डैमेज हो गई, तो भी गाड़ी रनिंग के टाइम एक अलग सा नॉइज़ आता है, एक अलग सा साउंड आता है। तो मेरी गाड़ी में वो सभी बेरिंग सही है, बस पुल्ली की बेरिंग ही डैमेज हो गई है, ख़राब हो गई, जिसकी वजह से गाड़ी रनिंग के टाइम एक अलग सा नॉइज़ आ रहा है, साउंड आ रहा है। पुल्ली का दोनों बेरिंग चेंज हो चुका है, अभी पुल्ली को इंस्टॉल कर रहे हैं। तो ये देखो फ्रेंड्स, गाड़ी को अभी पूरा रेडी कर लिया है। सबसे पहले आपको भी टायर को घुमा के नॉइज़ दिखाता हूँ। ये देखो नॉइज़ एकदम स्मूथ हो चुका है। अभी फॉरवर्ड करता हूँ। इसके पहले जब मैं टायर को रोटेट करता था फॉरवर्ड रिवर्स, तो एक हल्का सा नॉइज़ आ रहा था। इसके बाद अभी आपको मैं गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाता हूँ। ये देखो नॉइज़ एकदम स्मूथ हो चुका है। वीडियो को स्टार्टिंग में आपने देखा होगा, इसके पहले वो नॉइज़ आता था। तो फ्रेंड्स देखा आपने, नॉइज़ एकदम फ्री हो चुका है। कोई भी स्कूटी हो, कुछ किलोमीटर चलने के बाद उसमें इस तरह का नॉइज़ आता है, वो बेरिंग का ही इशू होता है। तो इसी तरह फ्रेंड्स, ऐसा कुछ एब्नॉर्मल नॉइज़ है तो उसको फटक से सॉर्ट आउट करना चाहिए। शॉर्ट वीडियो पसंद है तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।